रामधारी सिंह दिनकर बाबू की रचना रश्मि रथी का पंचम सर्ग है, जहाँ पे कुंती की दुविधा के बारे में है। आ गया काल विकराल शांति के क्षय का, निर्दिष्ट लगन धरती पर खंड प्रलय का। हो चुकी पूर्ण योजना नियति की सारी, कल ही होगा आरंभ समर अति भारी। कल जैसे ही पहली मरीचि फूटेगी, रन में शर पर चढ़ महामृत्यु छूटेगी। संहार मचेगा, तिमिर घोर छाएगा, सारा समाज दृग्वंचित हो जाएगा। जन जन स्वजनों के लिए कुटिल यम होगा, परिजन परिजन के हित कृतांत सम होगा। कल से भाई के प्राण हरेंगे, नर ही नर में शोणित में स्नान करेंगे। सुधबुद्ध खो बैठी हुई समर चिंतन में, कुंती व्याकुल हो उठी सोच कुछ मन में। हे राम, नहीं क्या यह संयोग हटेगा? सचमुच ही क्या कुंती का हृदय फटेगा? एक ही गोद के लाल कोख के भाई, सत्य ही लड़ेंगे हो दो और लड़ाई। सत्य ही कर्ण अनुजों के प्राण हरेगा, अथवा अर्जुन के हाथों स्वयं मरेगा। दो में जिसका उर फटे फटूंगी मैं ही, जिसकी भी गर्दन कटे कटूंगी मैं ही। पार्थ को कर्ण या पार्थ कर्ण को मारे, बरसेंगे किस पर मुझे छोर अंगारे। भगवान सुनेगा कौन कथा यह मेरी, समझेगा जग में व्यथा कौन ये मेरी। हे राम, निरावृत किए बिना पीड़ा को है कौन हरेगा जो मेरी पीड़ा को। गांधारी महिमामयी भीष्म गुरुजन है, धृतराष्ट्र खिन्न जग से हो रहे विमन है। तब भी उनसे यदि कहूं करेंगे क्या वे, मेरी मणि मेरे हाथ धरेंगे क्या वे। यदि कहूं युधिष्ठिर से यह मलिन कहानी, गल कर रह जाएगा वह भावुक ज्ञानी। तो चलूं कर्ण से मिलकर बात करूं मैं, सामने उसी के अंतर खोल धरूं मैं। लेकिन कैसे उसके समक्ष जाऊंगी, किस तरह उसे अपना मुख दिखलाऊंगी। मांगता विकल हो वस्तु आज जो मन है, बीता विरुद्ध उसके समग्र जीवन है। क्या समाधान होगा दुष्कृति के कर्म का, उत्तर दूंगी क्या निज आचरण विस्मरण का। किस तरह कहूंगी पुत्र गोद में आतू, इस पाषाणी जननी का हृदय जुड़ा तू। चिंता को उलझी हुई व्यथा में मन से, बाहर आए कुंती कर्ण विदुर भवन से। सामने तपन को देख तनिक घबराकर, शीतकेशी संभ्रमयी चली सकुचाकर। उड़ती मृतक धागे पर चंद्र रखी, सुदियों की सहती चोट प्राण पर तीखी। आशा अभिलाषा भरी डरी भरमाई, कुंती ज्यों त्यों जहां हुई तीर पर आई। दिनमणि पश्चिम की ओर चिदित के ऊपर थे, घट उड़ेरते खड़े कनक के भू पर। लालिमा बहा अगजक को नहलाते थे, खुद भी लज्जा से लाल हुए जाते थे। राभय सांध्य पूजन में ध्यान लगाए, था खड़ा विमल जल में युग बाहु उठाए। तन में रवि का अप्रतिम तेज जगता था, दीपित ललाट आकर्षक सदृश लगता था। मानो युग सवर्ण शिखर पर मूल में आकर वो बैठ गया सचमुच ही सिमट विभाकर। अथवा मस्तक पर अरुण देवता को ले, हो खरा तीर पर गरुड़ खंज निज खोले। या दो अर्चियां विशाल पुनित अनल की, हो सजा रही आरती विभा मंडल की। अथवा अगाध कंचन में कहीं नहाकर, मेनक शैल हो खड़ा बाहु फैलाकर। सुध की शोभा को देख मोह में भूली, कुंती क्षण भर को व्यथा वेदना भूली। भरकर ममता पैसे निष्कलंक नयन को, वह खड़ी सींचती रही पुत्र के तन को। आहार पाकर जब ध्यान कर्ण ने खोला, कुंती को सम्मुख देख विनत हो बोला। पद पर अंतर का भक्ति भाव धरता हूं, राधा का सूत मैं देवी नमन करता हूं।
है आप कौन, किस लिए यहाँ आई हैं, मेरे निमित्त आदेश कौन लाई हैं। यह कुरुक्षेत्र की भूमि युद्ध का स्थल है, अस्मित हुआ चाहता विवाह मंडल है। सुना ओघड़ यह घाट महाभयकारी, उस पर भी प्रभया आप अकेली नारी। कौन है देवी, कहिए क्या काम करूं मैं, क्या भक्ति भेद चरणों पर आन करूं मैं। सुन गिरा कुर गुंती का धीरज छूटा, भीतर का कलेश अपार अश्रु बन फूटा। विकलित हो उसने कहा कांपते स्वर से, रे कर्ण वेद मत मुझे नादुरशर से। राधा का सूत तू नहीं तन्मय मेरा है, जो धर्मराज का वही वंश तेरा है। तू नहीं सूत का पुत्र राजवंशी है, अर्जुन समान कुरुकुल का ही अंशी है। जिस तरह 3 पुत्रों को मैंने पाया, तू उसी तरह था प्रथम किच्छ में आया। पा तुझे धन्य थी हुई गोद यह मेरी, मैं ही यह भागनी प्रथा जननी हूं तेरी। पर मैं कुमारिका थी जब तू आया था, अनमोल लाल मैंने असमय पाया था। अतएव हाय अपने दुधमुहे तने से, भागना पड़ा मुझे समाज के भय से। बेटा धरती पर बड़ी दीन है नारी, अबलावती सचमुच योजिता कुमारी। है कठिन बंद करना समाज के मुक्त को, सिर उठा न पा सकती प्रतिता निज सुख को। उस पर भी बाल बोध काल बचपन का, सूझा न शोध मुझको और पतन का। मंजुषा में धर तुझे वृज कर मन को, धारा में छोड़ाए हृदय के धन को। संयोग सूत पत्नी ने तुझको पाला, उन दयामयी पर तनिक न मुझे किसाला। ले चल मैं उनके दोनों पांव धरूंगी, अगर जा मानकर सादर अंक भरूंगी। पर एक बात सुन जो कहने आई हूं, आदेश नहीं प्रार्थना साथ लाई हूं। कल कुरुक्षेत्र में जो संग्राम छिड़ेगा, क्षत्रिय समाज पर कल जो प्रलय घिरेगा, उसमें न पांडवों के विरुद्ध तू लड़। तू मत उन्हें मार या उनके हाथों मत मर तू। मेरे सूत को ही मारेंगे, हो क्रुद्ध परस्पर ही प्रतिशोध उतारें। यह विकट दृश्य मुझसे न सहा जाएगा, अब और न मुझसे मूक रहा जाएगा। जो छिपकर थी अब तक कुदेरती मन को, बतला दूंगी यह व्यथा समग्र भुवन को। भागी थी तुझको छोड़ कभी जिस भय से, फिर कभी न हिरा तुझको जिस संशय से। उस जड़ समाज के सिर पर कदम धरूंगी, डर चुकी बहुत अब और न अधिक डरूंगी। थी चाह पंख मन का प्रचित करूं, मरने से पहले तुझे अंक में भर लूं। वह समय आज रन के मिस से आया है, अवसर मैंने भी क्या अद्भुत पाया है। बाजी तो थी मैं हार चुकी कब को ही, लेकिन विरजी निकला कितना निर्मोही। तुझ तक न आज तक दिया कभी भी आने, यह गोपन जन्म रहस्य तुझे बतलाने। पर पुत्र सोच अन्य था न तू कुछ मन में, यह भी होता है कभी कभी जीवन में। अब दौड़ वत्स गोदी में वापस आ तू, आ गया निकट विध्वंस न देर लगा तू। जा भूल द्वेष के जहर क्रोध के विष को, रे कर्ण समर में अब मारेगा किसको। 5 पांडव हैं अनुज, बड़ा तू ही है। अग्रज बन रक्षा हेतु खड़ा तू ही है। नेता बन कर में सूत्र समर का ले तू, अनुजो पर छत्र विशाल बाहु का दे तू। संग्राम जीत पर प्राप्त विजय अति भारी, जय मुकुट पहन फिर भोग संपदा सारी। यह नहीं किसी भी छल का आयोजन है, रे पुत्र सत्य ही मैंने किया कथन है। विश्वास न हो तो शपथ कौन मैं खाऊं, किसको प्रमाण के लिए यहां बुलाऊं। वह देख पश्चिमी तट के पास गगन में, देवता जिपते जो कान्भव वसन में। जिनके प्रताप पर किरण अजय अद्भुत है, तू उन्हीं अशुधर का प्रकाश में सुत है। रुक प्रथा पहुंचने लगी अश्रु आंचल से, इतने में आए गिरा गगन मंडल से। कुंती का सारा कथन सत्य कर जानो, मां की आज्ञा बेटा अवश्य तुम मानो।
यह कर दिनेश चट उतर गए अंबर से, हो गए तिरोहित मिलकर किसी लहर से। मानो कुंती का भार भयानक पाकर वे चले गए दायित्व छोड़ घबराकर। डूबते सूर्य को नमन निवेदित करके कुंती के पद को की धूल शीश पर धर के राधे बोलने लगा बड़े ही दुख से, तुम मुझको पुत्र कहने आई किस मुख से? क्या तुम्हें कर्ण से काम सूत है वह तो, माता के तन का मल अपूत है वह तो। तुम बड़े वंश की बेटी ठकुरानी हो, अर्जुन की माता कुरुकुल की रानी हो। मैं नाम गोत्र से हीन दीन खोटा हूं, सारथी पुत्र हूं, मनुज बड़ा छोटा हूं। ठकुरानी क्या लेकर तुम मुझे करोगी, मल को पवित्र गोदी में कहां धरोगी? है कथा जन्म की ज्ञात न बात बढ़ाओ, मत छेड़ छेड़ मेरी पीड़ा उसकाओ। मैं खूब जानता किसने मुझे जना था, किसके प्राणों पर मैंने दुर्भार बना था। सह विविध यातना मनुष्य जन्म पाता है, धरती पर शिशु भूखा प्यासा आता है। मां सहज स्नेह से ही प्रेरित अकुलाकर पैपान कराती उड़ से उसे लगाकर। सुखचूम जन्म की क्रांति हरण करती है, देख से निहार अंग में अमृत भरती है। पर मुझे अंग में उठा न ले पाई तुम, पय का पहला आहार न दे पाई तुम। उल्टे मुझको असहाय छोड़कर जल में तुम लौट गई इज्जत के बड़े बवाल में। मैं बचा अगर तो अपने आयुर्बल से, रक्षा किसने की मेरी काल कवल से? क्या कोर कसर तुमने कोई भी की थी, जीवन के बदले साफ मृत्यु ही दी थी। पर तुमने जब पत्थर का किया कलेजा, असली माता के पास भाग्य ने भेजा। अब जब सब कुछ हो चुका, शेष 2 क्षण है, आखिरी दांव पर लगा हुआ जीवन है, तब प्यार बांधकर आंचल में पट में आई हो निधि खोजती हुई मरघट में। अपना खोया संसार न तुम पाओगी, राधा मां का अधिकार न तुम पाओगी। छीनने स्वत्व उसका तो तुम आई हो, पर कभी बात या मन में लाई हो उसको सेवा तुमको सुकृति प्यारी है। तुम ठकुरानी हो, वह केवल नारी है। तुमने तो तन से मुझे काट कर फेंका, उसने अनाथ को हृदय लगाकर सेंका। उमड़ी न स्नेह की उज्जवल धार हृदय से, तुम सूख गई मुझको पाते ही भय से। पर राधा ने जिस दिन मुझको पाया था, कहते हैं उसको दूध उतर आया था। तुमने जनकर भी नहीं पुत्र कर जाना, उसने पाकर भी मुझे तन्हे निज माना। अब तुम ही कहो कैसे आत्मा को मारूं, माता कह उसके बदले तुम्हें कैसे पुकारूं। अर्जुन की निर्जननी मुझे न कोई दुख है, ज्यों त्यों मैंने भी ढूंढ लिया निज सुख है। जब भी पीछे की ओर दृष्टि जाती है, चिंतन में भी नहीं यह बात आती है। आचरण तुम्हारा उचित या कि अनुचित था, या असमय मेरा जीवन नशील विहित था। पर एक बात है जिसे सोचकर मन में मैं जलता ही आया समग्र जीवन में। अज्ञातशील कूलता का विघ्न न माना, भुजबल को मैंने सदा भाग्य कर जाना। बाधाओं के ऊपर चढ़ धूम मचाकर पाया सब कुछ मैंने पौरुष को पाकर। जन्मा ले अभिशाप हुआ वरदानी, आया बनकर कंगाल कहाया दानी। दे दिए मोल जो भी जीवन ने मांगे, सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे। पर हाय हुआ ऐसा क्यों वहां विधाता, मुझ वीर पुत्र को मिली भीरू क्यों माता। जो जमकर पत्थर हुई जाति के भय से, संबंध तोड़ भागी दुधमुहे के तनह से। मर गई नहीं वह स्वयं, मार सूत को ही जीना चाहा बन कठिन क्रूर और निर्मोही। क्या कहूं देवी मैं तो ठहरा अनचाहा, पर तुमने मां का खूब चरित्र निभाया। था कौन लोभ, थे क्या अरमान हृदय में, देखा तुमने जिनका अवरोध तनय में। शायद ये छोटी बात राज सुख पाऊं, पर किसी भूप को तुम रानी कहलाओ। सम्मान मिले यश बढ़े वधु मंडल में, कहलाओ साध्वी सती वाग भूतल में। पाओ सूत भी बलवान पवित्र प्रतापी, मुझसा अजन्मा नहीं मलिन परितापी।
सो धन्य हुई तुम देवी सभी कुछ पाकर, कुछ भी न गवाया था मुझे गंवाकर। पर अंबर पर जिनका प्रदीप जलता है, जिनके जिनके अधीन सारा निखिल खिल चलता है, उनकी पोथी में भी कुछ लिखा होगा, कुछ कृत्य उन्होंने भी तो देखा होगा। धारा पर सजात पुत्र का बहाना, मां को हो व्रज कठोर दृश्य यह सहाना। फिर उसका होना मग्न अनेक सुखों में, जातक असंग का जलता अमित दुखों में। हम दोनों जब मरकर वापस जाएंगे, ये सभी दृश्य फिर से सम्मुख आएंगे, जग की आंखों में अपना भेद छिपाकर। निर्वृथा तृप्त होगा न मन को समझाकर, अब रहा न कोई विभर शेष जीवन में। हम भली भांति रक्षित हैं पटवारन में, पर हंसते कहीं अदृश्य जगत के स्वामी, देखते सभी कुछ तभी अंतर्यामी। सबको सहेज पर नियति कहीं धरती है, सब कुछ अदृश्य पट पर अंकित करती है। यदि इस पट पर का चित्र नहीं उज्जवल हो, कालिमा लगी हो, उसमें कोई मल हो, तो रह जाता क्या मूल्य हमारी जय का, जग में संचित कलुषित समृद्धि समुदाय का। पर हाय तो तुम्हें भाव धर्म के जागे, तुम देख नहीं पाई जीवन के आगे। देखा न दीन कातर बेटे के मुख को, देखा केवल अपने क्षण भंगुर सुख को। विधि का पहला वरदान मिला जब तुमको, गोदी में नन्हा दान मिला जब तुमको। क्यों नहीं वीर माता बन आगे आई, सबके समक्ष निर्भय हो चिल्लाई। सुन लो समाज के प्रमुख धर्म ध्वजधारी, सुतवती हो गई मैं अव्याही नारी। अब चाहो तो रहने दो मुझे भवन में, यहाँ जाति युक्त कर भेज दो मुझे वन में। पर मैं न प्राण इस मणि को छोड़ूंगी, मातृत्व धर्म से मुख न कभी मोड़ूंगी। यह बड़े दिव्य उन्मुक्त प्रेम का फल है, जैसा भी हो बेटा मां का संबल है। सोचो जग होकर कुपित दंड देता, कुत्सा कलंक के सिवा और क्या कह लेता। उड़ जाती रजसी ग्लानी वायु में खुलकर, तुम हो जाती परिपूत अनल में धुलकर। शायद समाज टूटता वज्र बन तुम पर, शायद घिरते दुख के कराल घन तुम पर। शायद वियुक्त होना पड़ता परिजन से, शायद चल देना पड़ता तुम्हें भवन से। पर से विपत्ति की मार खड़ी अड़ी रहती तुम, जग के समक्ष में व्यक्त खड़ी रहती तुम। पिसुदा जहर को देख नहीं घबराती, था किया प्रेम तो बढ़कर मोल चुकाती। भोगती राज सुख रहकर नहीं महल में, पालती खड़ी हो मुझे कहीं तरोतर में। लूटती जग में देवी कीर्ति तुम भारी, सत्य ही कहाती सती सुचरिता नारी। मैं गरे बड़े गर्व से चलता शीश उठाए, मन को समेट कर मन में नहीं चुराए। पाता न वस्तु क्या करण पुरुष अवतारी, यदि उसे मिली होती सुचि गोद तुम्हारी। पर अब सब कुछ हो चुका, व्यर्थ रोना है। गत पर विलाप करना जीवन खोना है। मैं छूट चुका, कैसे उसको पाऊं, लौटूंगा कितनी दूर, कहां जाऊं। छीना था जो सौभाग्य निदारुण होकर, देने आई हो आज तुम रोकर। गंगा का जल हो चुका परंतु करल है, लेना देना उसका अब नहीं सरल है। खोला न गुड़ जो वेद कभी जीवन में, क्यों उसे खोलती हो अब चौथे पन में। आवरण पराही सब कुछ पर रहने दो, बाकी परिभव भी मुझको ही सहने दो। पैसे वंचित गोदी से निष्कासित कर, परिवार गोत्र कुल सबसे निर्वासित कर। फेंका तुमने मुझ भाग्यहीन को जैसे, रहने दो तत्व विषण आज भी वैसे। है वृथा यत्न है देवी मुझे पाने का, मैं नहीं वंश में फिर वापस जाने का। दिव्यता आयु सारी कुलहीन कहा कर, अब क्या पाऊंगा उसे आज अपना कर। यद्यपि जीवन की कथा कलंकमयी है मेरे समीप, लेकिन वह नहीं है जो तुम कहा बड़े ही दुख से। सुन उसे चुका हूं मैं केशव के मुख से। जाने सहसा तुम सब ने क्या पाया है, जो मुझ पर इतना प्रेम उभर आया है। अब तक न स्नेह से कभी किसी ने हेरा, सौभाग्य किंतु जग पड़ा अचानक मेरा। मैं खूब समझता हूं
की नीति यह क्या है? असमय में जन्मी हुई प्रीति यह क्या है? जोड़ने नहीं बिछड़े वियुक्त कुलजन से, फोड़ने मुझे आई हो दुर्योधन से। सिर पर आकर जब हुआ उपस्थित रण है, हिल उठा सोच परिणाम तुम्हारा मन है। अंक में न तुम मुझको भरने आई हो, कुरुपति को कुछ दुर्बल करने आई हो। अन्यथा स्नेह की है वेगमयी यह धारा, तट को मरोड़ झकझोर तोड़ कर कारा। भुज बढ़ा खींचने मुझे न क्यों आई थी, पहले क्यों यह वरदान नहीं लाई थी। केशव पर चिंता ढाल भय हो रहना, इस पार्थ भाग्यशाली का भी क्या कहना। ले गए मांग कर जनक कवच कुंतल को, जननी कुंठित करने आई रिपु बल को। लेकिन यह होगा नहीं देवी, तुम जाओ, जैसे भी हो सुत का सौभाग्य मनाओ। दे छोड़ भले ही कभी कृष्ण अर्जुन को, मैं नहीं छोड़ने वाला दुर्योधन को। कुरुपति का मेरा रोम रोम पर ऋण है, आसान न होगा उनसे कभी ऋण है। छल किया अगर तो जग में क्या यश लूंगा, प्राण ही नहीं तू से और क्या दूंगा। हो चुका धर्म के ऊपर न्यौछावर हूं, मैं चढ़ा हुआ न वैद्य देवता पर हूं। अर्पित प्रसून के लिए न क्यों ललचाऊं, पूजा की वेदी पर मत हाथ बढ़ाओ। राधे मौन हो रहा व्यथा निज कह के, आंखों से झरने लगे अश्रु बह बह के। कुंती के मुख में वृथा जीभ हिलती थी, कहने को कुछ बात नहीं मिलती थी। अंबर पर मोती गुथे चिकुर फैलाकर, अंजन उधेड़ सारे जग को नहलाकर। साड़ी में ढके हुए अनंत सितारे थी घूम रही तिरामंडल निशा पसारे। तीजिसा शब्द निरव समत अक्षक था, कुंजों में अब बोलता न कोई खक था। झिल्ली अपना स्वर कभी कभी भरती थी, जल में जब तब मछली छप छप करती थी। इस सन्नाटे में दो जन सरित किनारे थे खड़े, शिलावत मुख भाग्य के मारे। था सिसक रहा राधे सोचिया मन में, क्यों उबल पड़ा असमय विष कुटिल वचन में। क्या कहे और यह सोच नहीं पाती थी, कुंती कुत्सा से दीन मरी जाती थी। आखिर समेट निज मन को कहा प्रथा ने, आई न वेदी पर मैं फूल उठाने। पर के प्रसून को नहीं पर धन को थे खोज रही थी तो मैं अपने ही तन को। पर समझ गई तू मुझको नहीं मिलेगा, बिछड़ी बिछड़ी डाली पर कुसुम न आन खिलेगा। अब जाती हूं, क्या और सकूंगी मैं, दूंगी आगे और भला और उत्तर में। जो किया दोष जीवन भर दारुण रहकर, मेटूंगी क्षण में उसे क्या बात कहकर। बेटा सचमुच ही बड़ी पापिनी हूं, मानवीय रूप में विकट सापिनी हूं मैं। मुझसी प्रचंड अधमयी कुटिल हत्यारी, धरती पर होगी कौन दूसरी नारी। तब भी मैंने ताड़ना सुनी जो तुमसे, मेरा मन पाता है तो वही रहा है मुझसे। यश और जगत की तो छलती आई हूं, पर सदा हृदय तल में जलती आई हूं। अब भी मन है पर खिंची अग्नि की रेखा, त्यागते समय मैंने तुझको जब देखा। पेटिका बीच में डाल रही थी तुझको, टुक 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 कैसे ताक रहा था मुझको। वह टुकुर टुकुर कातर अवलोकन तेरा, ओ शीलाभूत सर्पनी सदृश मन मेरा। ये दोनों ही सालते रहे हैं मुझको, रे कर्ण सुनाऊं व्यथा कहां तक तुझको। लज्जित होकर तू वृथावस्थ रोता है, निर्घोष सत्य का कब कोमल होता है। धिकार नहीं तो मैं क्या और सुनूंगी, कांटे बोए थे कैसे कुसुम चुनूंगी। धिकार ग्लानि कुत्सा पछतावे को ही, लेकर तो बीता है जीवन निर्मोही। यह अमित बार अरमान हृदय में जागे, धर दूं उधार अंतर में तेरे आगे। पर कदम उठा पाई न ग्लानि में भरकर, सामने न हो पाए कुत्सा से डरकर। लेकिन जब गुरुकुल पर विनाश छाया है, आखिर गरीले प्रलय निकट आया है, तब किसी तरह हिम्मत समेट कर सारी आई मैं तेरे पास भाग्य की मारी। सोचा कि आज भी अगर चूक जाऊंगी, भीषण अनर्थ फिर रोक नहीं पाऊंगी। इसलिए शक्तियां मन की अभी संजोकर
सब कुछ सहने के लिए समुग्ध होकर आई थी मैं गोपन रहस्य बतलाने, सोदर वध के पातक से तुझे बचाने। सो बता दिया बेटा, किस मां का है तू, तेरे तन में किस कुल का दिव्य लहू है। अब तू स्वतंत्र है, जो चाहे वह कर तू, जा भूल द्वेष अथवा अनुजों से लड़ तू। कढ़ गई कलक जो कसक रही थी मन में, हाँ एक ललक रह गई छिन जीवन में। थे मिले लाल चहचह पर वहां विभाता, रह गई सदा 5 ही सुतों की माता। अभिलाष लिए तो बहुत बड़ी आई थी, पर आस नहीं अपने बल की लाई थी। था एक भरोसा कि तू ही दानी है, अपना अमोघ करुणा का अभिमानी है। थी विदित वत्स तेरी यह कृति निराली, लौटता न कोई कभी द्वार से खाली। पर मैं अभागिनी ही आंचल फैलाकर, जा रही रिक्त बेटे से भीख न पाकर। फिर भी तू जीता रहे न अपयश जाने, संसार किसी दिन तुझे पुत्र पहचाने। अब आ क्षण भर मैं तुझे आंख में भर लूं, आखिरी बार तेरा आलिंगन कर लूं। ममता जमकर हो गई शिला जो मन में, जो शीर फूट कर सूख गया था तन में, वह लहर रहा फिर ऊन में आज उमड़ कर, बह रहा हृदय से कूल किनारे भरकर। कुरुकुल की रानी नहीं कुमारी नारी, वह दीनहीन असहाय ग्लानि की मारी, सिर उठा आज प्राणों में झांक रही है। तुझ पर ममता के चुंबन आंक रही है, यह आत्मदाह पीड़िता बिछना कली को। मुझ में भुज खोले हुए दग्ध रमणी को, छाती से सूत को लगा तनिक रोने दे, जीवन में पहली बार धन्य होने दे। मां ने बढ़कर जैसे ही कंठ लगाया, हो उठी कंठित पुलक कर्ण की काया। सजीवन सी छू गई चीज कुछ तन में, वह चला स्निग्ध प्रसव कहीं के मन में। पहली वर्षा में मही भीगती जैसे, भीगता रहा कुछ काल कर्ण भी वैसे। फिर कंठ छोर बोला चरणों पर आकर, मैं धन्य हुआ बिछुड़ी गोदी को पाकर। अर्जुन से लड़ना छोड़ कीर्ति क्या लूंगा, क्या स्वयं आप अपने को उत्तर दूंगा। मेरा चरित्र फिर कौन समझ पाएगा, सारा जीवन ही उलट पुलट जाएगा। तुम दान दान रट रही, किंतु क्या माता, पुत्र ही रहेगा सदा जगत में दाता। दुनिया भी तो उससे सदा सभी कुछ लेगी, पर क्या माता भी उसे कुछ नहीं देगी। मैं एक कर्ण अतएव मांग लेता हूं, बदले में तुमको 4 कर्ण देता हूं। छोड़ूंगा मैं तो कभी नहीं अर्जुन को, तोड़ूंगा कैसे स्वयं पुरातनपन को। पर अन्य पांडवों पर भी मैं कृपा करूंगा, पाकर भी उनका जीवन नहीं हरूंगा। अब जाओ हर्षित हृदय सोचिए मन में, पालूंगा जो कुछ कहा उसे मैंने रण में। कुंती बोली, रे हटी दिया क्या तूने, निज को लेकर ले नहीं लिया क्या तूने। बनने आई थी 6 पुत्रों की माता, रह गया वाम का पर वाम ही विधाता। पाकर न एक को और एक को खोकर, मैं चली 4 पुत्रों की माता होकर। कह उठा कर्ण 6 और 4 को भूलो, माता यह निश्चय मान गोद में फूलो। जीते जो भी यह समर झेल दुख भारी, लेकिन होगी मां अंतिम विजय तुम्हारी। रण में कटमर कर जो भी हानि सहेंगे, 5 के 5 ही पांडव किंतु रहेंगे। कुरुपति न जीत कर निकला अगर समर से, यहां मिले वीर गति मुझे पात्र के कर से। तुम इसी तरह गोदी की धनी रहोगी, पुत्रनी 5 पुत्रों की बनी रहोगी। पर कहीं काल का कोप पार्थ पर बीता, वह मरा और दुर्योधन ने रंजीता। मैं एक खेल फिर जग को दिखलाऊंगा, जय छोड़ तुम्हारे पास चला आऊंगा। जग में जो भी निर्दलित प्रताड़ित जन है, जो भी नहीं निधित और निर्धन है, यह कर्ण उन्हीं का सखा बंधु सहचर है। विधि के विरुद्ध उसका रहा समर है। सच है पांडवों को न राज्य का सुख है, पर केशव उनके साथ उन्हें क्या दुख है। उनसे बढ़कर मैं क्या उपकार करूंगा,
कौन है त्रास, केवल मैं जिसे हरूंगा। हाँ, अगर पांडवों की न चली इस रण में, वे हुए हतप्रभ किसी तरह जीवन में। राधे न कुरुपति का सहजेता होगा, वह पुनः निस्व दलितों का नेता होगा। है अभी उदय का लग्न, दृश्य सुंदर है, सब और पांडव पुत्रों की कीर्ति प्रखर है। अनुकूल ज्योति की घड़ी न मेरी होगी, मैं आऊंगा जब रात अंधेरी होगी। यशमान प्रतिष्ठा मुकुट नहीं लेने को, आऊंगा कुल को अभयदान देने को। परिभव प्रदाह भरम भय हरने आऊंगा, दुख में अनुजों का भुज भरने आऊंगा। भीषण विपत्ति में उन्हें जननी अपनाकर बांटने दुख आऊंगा हृदय लगाकर। तब मैं नवीन आभा भरने आऊंगा, किस्मत को फिर ताजा करने आऊंगा। पर नहीं, कृष्ण के कर की छां जहां है, रक्षिका स्वयं उचित की बाह जहां है, उस भाग्यवान का भाग्यशार क्यों होगा? सामने किसी दिन अंधकार क्यों होगा? मैं देख रहा हूं कुरुक्षेत्र के रण को, नाचते हुए मनुजों पर महामरण को। शोणित से सारी मही क्लिन है, लथपथ है, जा रहा किंतु निर्बाध पार्थ का रथ है काट रहे हरि आप तिमिर की कारा, अर्जुन के हित बह रही उलट कर धारा। शश पाश हृदय रिपु का दल फैलता है, वह चाल तोड़कर हर बार निकलता है। मैं देख रहा हूं जननी कि कल क्या होगा, इस महासमर का अंतिम फल क्या होगा। लेकिन तब भी मन तनिक न घबराता है, उत्साह और दुगुना बढ़ता जाता है। बच चुका है काल का भटक, भयानक क्षण है, दे रहा निमंत्रण उस कप को महामरण है। छाती के पूरे पुरुष प्रलय झेलेंगे, झंझा की उल्टी लठे खींच खेलेंगे। कुछ भी न बचेगा शेष अंत में जाकर, वही होगा संतुष्ट तत्व क्या पाकर। कौरव विलीन जिस पथ पर हो जाएंगे, पांडव क्या उससे भिन्न रह पाएंगे। हर एक पथ कोई जीते या हारे, खुद मरे या कि बढ़कर दुश्मन को मारे। एक ही देश दोनों को जाना होगा, बचने का कोई नहीं बहाना होगा। निस्सार द्रोह की क्रिया व्यर्थ यह रण है, खोखला हमारा और पार्थ का प्रण है। फिर भी जाने किस लिए न हम रुकते हैं, चाहता जिधर को काल उधर झुकते हैं। जीवन सरिता की बड़ी अनोखी गति है, कुछ समझ नहीं पाती मानव की मति है। बहती प्रचंडता से सबको अपनाकर सहसा खो जाती महासिंधु को पाकर। फिर लहरधार बुद्ध की नहीं निशानी, सबकी रह जाती केवल एक कहानी। सब मिल हो जाते विलय एक ही जल में, मूर्तियां पिघल जाती धातु तरल में। सो इसी पुण्य भूप कुरुक्षेत्र में कल से लहरें हो एकाकर मिलेंगी जल से। मूर्तियां खूब आपस में टकराएंगी, तरल बीच में गलकर खो जाएंगी। आपस में हो हम खरे या कि हो खोटे, पर काल बलि के लिए सभी हैं छोटे। छोटे होकर कल से सब साथ मरेंगे, सत्यता न जाने कहां समीट धरेंगे। लेकिन चिंता ये वृथा, बात जाने दो, जैसा भी हो कल का प्रभात आने दो। दिखती किसी भी तरफ न उजियाली है, सत्य ही आज की रात बड़ी काली है। चंद्रमा सूर्य तम सब छिप जाते हैं, किरणों के अन्वेषी जब अकुलाते हैं, तब धूमकेतु बस इसी तरह आता है, रोशनी सार जरा मरघट में फैलाता है। हो रहा मौन राधे चरण को छूकर, दो बिंदु अश्रु के गिरे दृगों से चूकर। बेटे का मस्तक सूंघ बड़े ही दुख से कुंती लौटी कुछ कहे बिना ही मुख से। कुंती लौटी कुछ कहे बिना ही